1970 में एक डॉक्टर ने एक बंदर का सिर हटा दिया और उसे दूसरे के साथ प्रत्यारोपित किया, गर्दन में ऊतकों को दांता सिर से जोड़ते हुए। अब बंदर जीवित रहा, होश में आया और देखने और सुनने में सक्षम था, लेकिन रीढ़ की हड्डी को जोड़ा नहीं जा सका, इसलिए बंदर अपने शरीर को हिला नहीं सका। और जबकि प्रक्रिया तकनीकी रूप से सफल थी, बंदर केवल कुछ दिनों तक ही जीवित रहा।